फिर मैं एक सच्ची कहानी के साथ हाजिर हूँ। ये कहानी 14 फरवरी यानी कि वैलेंटाइंस डे से मुतल्लिक है। वैसे तो वैलेंटाइंस डे बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में एक खुशगवार यादें छोड़ जाता होगा, लेकिन ये कहानी, ये वाक़या जिसके साथ पेश आया, उसकी ज़िंदगी में ये दिन एक खौफ की लहर छोड़ गया। कहानी शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। मेरा नाम उमैर है, मैं सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। मैं अक्सर रात को सोशल मीडिया पर लोगों से बातें किया करता था। एक रात काफ़ी देर हो चुकी थी, ऐसे ही मैं लैपटॉप ऑन करके बैठा था। मैंने एक डेटिंग साइट ऑन की। वहाँ मेरी मुलाकात एक लड़की से हुई। हाय हेलो के बाद हमारी बातचीत स्टार्ट हुई और काफ़ी देर तक हम एक दूसरे से बात करते रहे। ये बातें मुसलसल बढ़ती गई और तकरीबन रात को रोज़ हम घंटों बातें करने लगे। उसके ख़यालात और मेरे ख़यालात बहुत मिलते थे, इसीलिए हम एक दूसरे को पसंद करने लगे। कोई ही दिन ऐसा जाता जिस दिन हमारी बात ना होती। हमने महीनों बातें की। फिर इसके बाद हमने दोस्ती को आगे बढ़ाने के लिए एक मुलाकात का प्लान किया। हमने डिसाइड किया कि हम अपनी मुलाकात 14 फरवरी यानी कि वैलेंटाइंस डे को रखेंगे, ताकि ये मुलाकात एक यादगार बन जाए। चनाचा हमने वो दिन मुकर्रर किया और शाम का एक टाइम मुकर्रर किया और मैं कैफ़े के लिए निकल पड़ा। मैंने उसे एक कैफ़े का एड्रेस दिया जहाँ पर उसे आना था। जब मैं जा रहा था तो रास्ते में मेरी गाड़ी के सामने से एक काली बिल्ली गुजरी। वो चीखती हुई गुजर गई, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया। कैफ़े पहुंचा। जो ही मैं अंदर दाखिल हुआ, कॉर्नर पर बैठी एक लंबे बालों वाली लड़की, मैं समझ गया कि ये एनी ही है। जब उसने मुझे पीछे मुड़कर देखा तो मुझे लगा कि कायनात यहीं पर रुक गई। वो इतनी खूबसूरत थी कि उस जैसी खूबसूरत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी थी। हमने वहाँ बैठकर बातें की। बातें करते करते मेरा अचानक ध्यान खिड़की से बाहर गया तो कैफ़े के बाहर खिड़की पर एक लाल आँखों वाली बिल्ली बैठी हमें देख रही थी, लेकिन वो उसकी बातें इतनी खूबसूरत थी कि मुझे इन सब चीज़ों का ध्यान ही ना रहा और बातें करते करते काफ़ी रात हो गई। जब हम मुलाकात ख़त्म करके जाने लगे तो एनी को मैंने कहा कि मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ, लेकिन उसने कहा कि नहीं, मैं खुद ही चली जाऊँगी। मेरे इसरार के बाद कि इतनी रात को मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दे सकता, मैं ही ड्रॉप करूँगा। फिर वो मान गई। रास्ते में हम बातें करते हुए गए। जब उसका घर आ गया तो वो उतरी और मुझे गुड बाय कहती हुई चल पड़ी। जो ही मेरी नज़र साइड सीट पर गई तो उसका बैग वहीं पड़ा था। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं गाड़ी से उतरकर उसके घर उसका बैग दे आऊँ। मैंने वो बैग हाथ में लिया और उसके घर का दरवाज़ा लॉक किया। एक बूढ़े आदमी ने दरवाज़ा खोला। इससे पहले कि मैं अंदर एंटर होता और कुछ कह पाता, मेरी सामने दीवार पर लगी हुई एक तस्वीर पर जाकर नज़र रुक गई और हड़बड़ाहट में मेरे मुंह से निकला कि ये कौन है। तो उस बूढ़े ने बताया कि ये मेरी बेटी है, जो कि 3 साल पहले मर चुकी है। उसके बाप ने बताया कि मेरी बेटी की कार के आगे एक काली बिल्ली आ गई थी, जिसको बचाते हुए उसकी कार एक दरख्त के साथ जा टकराई और उसी हादसे में उसकी मौत वाक़या हो गई। ये सुनकर मेरे जिस्म पर लर्ज़ा तारी हो गया और मैं वापस अपनी कार की तरफ पलटा। जो ही मैं अपनी कार की तरफ पलटा, मैंने देखा कि वहाँ पर एनी खड़ी है और मुस्कुरा कर कहने लगी, मेरा बैग वापस नहीं लौटाओगे? बस इसके बाद फिर मुझे कुछ होश ना रहा और उस दिन के बाद मैंने फिर कभी कोई डेटिंग साइट ऑन नहीं की और ना ही सोशल मीडिया पर कभी किसी से दोस्ती की। अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।